जबीर भाई, अंकित कुमार कबीर भाई चांसान ढोल वाले। कारगिल की लड़ाई में सभी नौजवान बुढ़े साथी जितने भी हमारे बच्चे बड़े सब बड़े वहां जो भी थे सभी कारगिल की लड़ाई के लिए तैयार जिस समय होते हैं तो उस समय की रसिया है क्या लिखा है कबीर अंकित भाई चांसन। हाँ चलो चलो रे